बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। तोता पैरोट, गौरैया स्पैरो, राजहंस स्वान, कबूतर पीजन। इसके बाद है बुलबुल, बुलबुल, कोयल, कुकू, शुतुरमुर्ग, ऑस्ट्रिच। इसके बाद गरुड़, ईगल, मोर, पिकॉक, उल्लू, आउल। हम फटाफट सारे पक्षियों को फिर पजल पे लगाएंगे। पैरोट, तोता, स्पैरो, गौरैया, स्वान, राजहंस, पीजन, कबूतर, बुलबुल, बुलबुल, कुक्कू, कोयल, ऑस्ट्रिच, शुतुरमुर्ग। इसके बाद है ईगल, गरुड़, पिकॉक, मोर, आउल, उल्लू। इस तरह से हमने सारे पक्षियों को पजल पे लगा दिया।